आसमान से हुई मीट के टुकड़ों की बारिश। साल 1876 में बाथ कंट्री के रंकीन में अचानक से मीट के टुकड़ों की बारिश होने लगी थी। आसमान से मीट के टुकड़े गिरने लगे थे। न्यूयॉर्क साइंटिफिक एसोसिएशन ने इन टुकड़ों की जांच कर पाया कि ये टुकड़े घोड़े या किसी नवजात के हैं। आपको क्या लगता है ये टुकड़े किसके होंगे? कमेंट में जरूर बताएं और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। धन्यवाद।